एक बार तेज धूप से सूखा पड़ जाता है, जिससे सभी जानवर मरने लगते हैं। दादी और गाय सबकी जान बचाने की सोच लेते हैं और दादी और गाय जंगल से लकड़ियां काटते हैं और फिर सर पर रख कर ले आते हैं। फिर उसी लकड़ियों से एक हवाई जहाज को बनाती है। फिर दादी और गाय हवाई जहाज पर बैठकर सूर्य की तरफ जाने लगते हैं और फिर दादी और गाय सूरज पर पहुंच जाते हैं और एक बाल्टी पानी को सूर्य के ऊपर डाल देते हैं, जिससे सूरज बुझ जाता है। फिर तेजी से बारिश होना शुरू हो जाता है। सभी जानवर जिंदा हो जाते हैं। जंगल फिर से हरा भरा हो जाता है। दादी और गाय रोने लगते हैं। फिर लाइक